तो हड्डियों के अंदर आवाज आती है, कट कट की आवाज आनी शुरू हो जाती है। आज उसके बारे में चर्चा करेंगे हम। ठीक ठीक। इसके लिए क्या क्या औषधियाँ चाहिए जो कट कट की आवाज आती है ठीक करने के लिए? ज्यादा मेरे वैसे तो औषधियाँ ज्यादा होती नहीं है, आपने पहले देखी भी हैं। तो मेरे 4 औषधियाँ होती हैं। खाना खाने के बाद में लेना है, 3 से 5 ग्राम तक ले सकता है इसको। ठीक। और कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान नहीं है, ओनली आयुर्वेदिक है। समझ में आ जाए। मेथी दाना लेना है 50 ग्राम, और सगुंदा लेनी है 50 ग्राम, और कलौंजी 50 ग्राम लेनी है, और 50 ग्राम लेनी है अलसी के बीज। ये चारों चीज होगी 200 ग्राम। 200 ग्राम को बिल्कुल पाउडर पीस करके आधा चम्मच सुबह शाम, 3 से 5 ग्राम सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना जी।